अस्सलामुअलैकुम जी, कीलवान हाजिर है जैसे नए गुलाब के साथ। आज हम दोबारा है जी भाई की शॉप पर। भाई ने हमें कॉल किया, बुलाया है कि आप दोबारा हमारे पास आए। माशाल्लाह वैरायटी में आपको काफ़ी ज़्यादा आई है, तो हमें आपको ना दिखाते हैं भाई हमारे कौन सी वैरायटी है। आप हमारे साथ रहिएगा। अस्सलामुअलैकुम मौसम भाई। वालेकुम सलाम कील भाई, क्या हाल है? बस ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। हमें दोबारा बुला रही थी, बस वैरायटी आई हुई थी, मैंने कहा कील भाई को बुलाया जाए। चलिए आज माशाल्लाह हम आप क्या दिखा रहे हैं आप हमें? आज बच्चों के आए हैं, बेबी कार्ड्स आए हैं, मामाला 3 in 1 आए हैं। ठीक है जी, आपको दाता दिखाते हैं। हाँ जी, इम्पोर्टेड है ये, 3 in 1 ऑप्शन में है। बेबी वॉकर आई हैं, तमाम साइज आए हैं बच्चों के वॉकर्स के। क्रिस्टल व्हील में भी आई हैं, स्विंग वाली भी आई हैं, झूले वाली भी आई हैं, 2 in 1 वॉकर्स आई हैं, स्टैंड वाली ऑप्शन भी है। बेबी कार्ड्स आए हैं इम्पोर्टेड में सारे। उसके बाद इलेक्ट्रिक बाइक आई है कील भाई बच्चों की। आप हमें कुछ आगे नीचे का दिखाइएगा कील भाई। ये रेड वाली जो सी है ना, ये इम्पोर्टेड में है। ठीक है, न्यू एडिशन आया ये, सेल्फ स्टार्ट है। हाँ जी, यूएसपी ऑप्शन है अंदर, म्यूजिक्स है, हैंड रेस है, न्यू एडिशन में है ये देखो। रिवर्स आ रहा है, हैंड रेस, फॉरवर्ड, ये ऑप्शन है ब्रेक की। ये पहली दफा आई है इस दफा, आगे कभी नहीं इस तरह का आर्टिकल आया कोई भी। अकील भाई ये जो सी है ना, 14,500 रुपये की है। कलर इसमें मिलेंगे आपको, वाइट कलर मिलेगा, रेड मिलेगा, ऑरेंज कलर भी है, ब्लू कलर भी है, वो सुबह ओपन होंगे। ठीक है, डिब्बे पैक पीस भी मिलेगी। क्वांटिटी अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा मंगाई है इसकी। ठीक है, ऑनलाइन पे भी कस्टमर वगैरह जो सा है वो डिमांड कर लेता है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह डोनेट कर देते हैं उसको। ठीक है, उसके अलावा इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आई हैं, चार्जिंग। इसके अलावा और भी आई हैं, वो अब टाइम नहीं था है। ठीक है, थक गए हैं, कल्ले बंदे हैं। वो देखें एस क्लास आई है, वो भी न्यू एडिशन है, की के साथ स्टार्ट होनी है। यूएसपी ऑप्शन है अंदर, माइक का ऑप्शन है, काफ़ी अच्छी बनी हुई है माशाल्लाह जी। मैं आपको बता दूं भाई के पास अभी माल बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ गोदाम में। कुछ ट्विस्टर आए हैं, ये देख रहे हैं आप, पैक पड़ा हुआ माल लगाने का हमें टाइम नहीं लगा। ये ट्विस्टर आए हैं, ये बॉडी मूवमेंट कार्ड है। बच्चा ऊपर बैठ के सिर्फ हैंडल को स्विंग करता है, बच्चे के वेट के साथ चलनी है ये। अच्छा, हाँ जी माशाल्लाह। आपको सिर्फ लेटेस्ट से लेटेस्ट आप चीज़ें लेकर आए हैं। हाँ, तो पहले से माशाल्लाह वैरायटी बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि तो गोदाम भी माशाल्लाह भरा हुआ है। आपको टाइम नहीं लगा, फिर सामान पैक ही पड़ा हुआ सारा। जी जी बिल्कुल। ये टोलो कार्ड्स आई हैं, ये ओपन की हैं आज। ये देखें मिकी कार्ड है, ये इसकी बहुत डिमांड है, बाजू में है। उसके अलावा ये कॉपर आई है, आइसलैंड का माल आया है, बेबी स्लाइड्स आई हैं। ठीक है, वो अब सुबह ओपन होंगी जुम्मे के बाद। प्राइम्स आई हैं बच्चों की, अच्छे से अच्छी प्राइम्स आई है, 6 व्हील 8 व्हील डबल हैंडल में। टोटल वैरायटी अल्हम्दुलिल्लाह मंगाई है इस दफ़ा। ये मामाला है जो आपको वो बॉक्स में दिखाई हुई है, 3 in 1 ऑप्शन में है। बेबी स्विंग है, ये भी बच्चे के वेट के साथ चलनी है। और माशाल्लाह ये ऊपर में देख रहा हूं साइकिलें भी बड़ी बड़ी प्यारी है, दिख रही है ऊपर। ये इंपोर्टेड कार्स आई हैं, टोलो कार्स, ये देखो। अभी तो इसी तरह खोल के रख दिया ना, सुबह इंशाल्लाह ताला इसकी तरतीब बनाएंगे। ये चाइना में इम्पोर्टेड है ये। हाँ जी, घोड़ा बेहतरीन है ये, टोटल बॉडी में है, लाइटिंग। इसका दूसरा ऑप्शन जो सा ना, वो स्विंग का झूला बन जाता है। ये रॉक एंड राइड है ये देखें कील भाई। बहुत जबरदस्त चीज़ है, कलर देखिए कितना प्यारा है इसका।
अच्छा मौसम भाई इसमें ऑफर मिल जाएगा जी कील भाई, आपको डब्बा पैक बॉक्स कलर इसमें रेड भी मिलेगा, इसमें सी ग्रीन कलर मिलेगा, आपको स्काई ब्लू मिलेगा लाइट में, ठीक है। 4 कलर आए हैं। बहुत ही प्यारी चीज़ है, मुझे तो ये बाइक बड़ी अच्छी लगी है, ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, ये फायदा चीज़ है। ये देखें जी, इसे स्टार्ट स्टार्ट है, ये देखें इसकी बहुत ही प्यारी सेटिंग उन्होंने बनाई हुई है। माइक ऑप्शन भी है इसमें और यूएसबी ऑप्शन भी है, ठीक है ना। मेरे हिसाब से जो रेट है ये तो इसका कुछ भी नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, कस्टमर इजीली लेके देता है अपने बच्चों को, क्योंकि लोकल बाइक का रेट आ रहा है 9,095। तो ये तो हैंड एक्सीलेटर है, ये इम्पोर्टेड में है, फंक्शन भी ज़्यादा है, तो 2-3 हज़ार कस्टमर को नहीं चुभता जब बच्चे को चीज़ लेके देनी हो, क्योंकि फंक्शन में आ जाते हैं ना अंदर। और कील भाई ये साइकिल आई है, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक कार आई है, ये बड़ी इसकी डिमांड है, ये पीछे लगी हुई है पॉप कार, ये देखिए रिमोट ऑप्शन में है, रिमोट ऑप्शन में छोटा सा है पर रिमोट ऑप्शन में है। हाँ जी बहुत ही प्यारी बनी है ये भी, जैसे मैं दिखाता हूँ उसके ऊपर भी साइकिल लगी हुई है, तो माशाल्लाह माल भाई के पास बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ अभी होने वाला है, मैं भाई को ज़्यादा काम नहीं करूँगा, तो डिस्प्ले तो लगा हुआ आपको मैं वही दिखा देता हूँ। एक आधे दिन तक फिर इंशाल्लाह ताला आपको बुलाएंगे तो आपको मज़ीद वैरायटी दिखाई जाएगी जो इलेक्ट्रिक्स है। कार्स जो है ना वो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा आर्टिकल आए हैं, सही है, पर आज जितने खोले गए हैं साथ साथ कस्टमर भी आना होता है। इसके अलावा 2 व्हीलर्स आए हैं, ये देखिए अकील भाई, ये तो दिखाई नहीं हमने, चलो भी दिखा रहे हैं भैया जी आप, ये देखें अकील भाई, ये बच्चों की 2 व्हील साइकिल्स आई हैं, 4 साल 5 साल 6 साल, ये देखें। मैं आपको ये बता रहा हूँ जी माशाल्लाह वैरायटी बहुत ज़्यादा कुछ ये बड़े बच्चों के साइज है, ये देखें, ये दिखाएं इनको, स्कॉलर कार आई है, ये लगा हुआ है, भाई दिखा रहे हैं इम्पोर्टेड में है, छोटे बच्चे की ऑप्शन है ये, कल को अगर बच्चा बड़ा हो जाता है ये बाजू ओपन हो गए, ये कार बन गई है, ये देखें। जीप बड़ी अच्छी है, इम्पोर्टेड में ये आज जैसा कि आपने पहले देखा है हार्स, ये उसी कंपनी की जीप है, इसमें साउंड भी लगा हुआ है और मटेरियल वाइज भी बहुत अच्छी है, ये कस्टमर डिमांड करता है ऐसी चीज़ों की। और बच्चों की चुलुंगियाँ आई हैं, प्राइम्स हैं ये बेबी पार्ट आया कार वाला, इंपोर्टेड में बना हुआ है ये देखें, इसकी कस्टमर बहुत डिमांड कर रहा है, ये अकील भाई, हाँ जी ये चीज़ है, ओपन हो गया, आपको कुछ भी नहीं निकालने की ज़रूरत है, इजीली काम रखा है कंपनी ने, ये देखें ज़बरदस्त वॉश किया इसी तरह फिर लगा दिया, ज़बरदस्त। मौजूद भाई शॉप के हवाले से हमें आपको अपनी टाइमिंग बता दें और हमेशा के लिए अपना नंबर बता दें और एड्रेस बता दें। कील भाई शॉप सुबह इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से रोज़ ही 11 बजे ओपन होती है, ठीक है, और शाम को 8:30-9 बजे तक क्लोज हो जाती है, ठीक है। और इकबाल रोड पे शॉप है हमारी, डॉक्टर अलामा इकबाल के घर के बिल्कुल सामने, ठीक है। तो नंबर हमारा 0331 0422433। बहुत शुक्रिया मोहम्मद भाई आपका, तामल का बहुत शुक्रिया।
वीडियो सारी आपने देखी थी भाई के पास माशाल्लाह वैरायटी बहुत ज़्यादा है और अभी कुछ माल उन्होंने डिस्प्ले पे लगा दिया, कुछ लगाने वाला है। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी और नई वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।